आज हमारा ब्लॉग है अपनी न्यू कार के लिए। हम लोग वो लोग थे जो यूज कार गाला से ये कार भी अच्छा लग रहा है वैसे। यहाँ कैसा लग रहा है फिर आपको? अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज हमारा ब्लॉग है अपनी न्यू कार के लिए। हम अपनी न्यू कार लेने के लिए जा रहे हैं। हम लोग बहुत एक्साइटेड हैं। लेकिन मैं नहीं हूँ, क्योंकि एक गाड़ी मुझे मिल जानी चाहिए थी दिसंबर में 2021 की, क्योंकि मैंने बुक कराई थी मई 2021 को। आज 4 जुलाई 2022 को उन्होंने कहा है कि आके गाड़ी ले लें, पर मुझे इन पर भरोसा नहीं है। अभी भी जाके देख रहा हूँ वाकई दे रहे हैं या फिर और पैसे मांगने की इनकी कोई चाह रही है। चले हम देखते हैं कि हमें आज कार मिलती है या नहीं। बाकी हम वहाँ पहुँच के आपको बाकी अपडेट्स देंगे, वहाँ जाके दिखाते हैं क्या होता है क्या नहीं। तो अब हम आ गए ऑटोन सागा, और मेरे ख्याल से ये वाली हमारी कार हो सकती है, क्योंकि हमने ये कलर बुक करवाया था। अभी तक यकीन नहीं आ रहा कि मिलने वाले की है या नहीं। ये वाली कार हो, क्योंकि 1 साल तो हो गया हमें ना बुक कराए हुए। और अब आगे चल के हम देखते हैं। ये कलर भी अच्छा लग रहा है वैसे। हाँ हाँ, ये भी फुल वेरिएंट लगा हुआ है हमारा वाला ही, ऐसी है। हाँ सब कंप्लीट है। पुश स्टार्ट भी है? हाँ नहीं, पुश स्टार्ट नहीं है। और ये डिग्गी का भी उससे ऑटोमेटिक है। हाँ बटन से। अभी अनस भाई हमारे बैठ के देख रहे हैं। एक सेकंड यार, फील तो है गाड़ी। आप सर ये इतना गैप आया ना, इतना गैप है जी। पोर्ट्रेट चेंज हो गया, रुक जाए दूसरा। यह बंदा से बैठ के चेकिंग हो रही है कार की। इतनी में हमारी कार आ रही है जो शोरूम में खड़ी हुई है, उसमें लोग चेक कर रहे हैं। इंशाल्लाह आज हमें मिल ही जाएगी कार 1.25 साल बाद। बहुत लेट किया इन लोगों ने, बहुत इंतज़ार कराया हमें। चांद है आपकी कार आ गई। अपना कार का कलर देखोगी कैसा लग रहा है फिर आपको? और ये अब हम बैठ के वेट कर रहे हैं कि हमारी कार आएगी। और हुसैन भाई से वेट करते करते सब्र नहीं हुआ, तो उन्होंने मोबाइल यूज़ करना शुरू कर दिया। कौन सी हमारी? तो फिर ये है हमारी कार। फिर यकीन आ रहा है आपको फाइनली मिल रही है? 1.5 साल 1.25 साल। और इस खुशी में बादल भी रो पड़े और बारिश होना शुरू हो गई है। और साथ में बारिश भी एंजॉय करिए। आप निकालें, बाहर निकालें, फिर हम आते हैं। आओ देन। अब आना दिया बढ़िए। ये फाइनली बाहर आ रही है हमारी कार।
जी तो बताइए आपको कैसा फील हो रहा है नई गाड़ी में बैठ के? गाड़ी ले ली, अब हम जाके इसमें पेट्रोल डलवाएंगे। सही। क्योंकि पेट्रोल बिल्कुल भी नहीं है, शेल पे रुकते हैं और फिर डिटेल में इसमें आगे से पूछते हैं। आप लोग भी शेल पे रुके हमारे साथ आए। सही है, चलें साथ चलते हैं। बारिश भी हो रही है। अच्छा जी, अभी हम अपनी कार लेके चल दिए हैं और हमें पहले इसमें फ्यूल डलवाना होगा और इस खुशी में बारिशें हो रही हैं। वही आराम से जी, आराम से। हाँ जी रामीन, मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ। शानजे, क्या रिव्यू है आपके? शानजे को नहीं होता, बस कुछ सारी गाड़ी में ही बैठना है। हाँ, पुरानी गाड़ी कार में। और अबान भी वहीं रुक गया है, लेकिन हम दोनों मियाँ बीवी बहुत ज्यादा एक्साइटेड हैं क्योंकि हमने बहुत वेट किया इस कार के लिए। हो गया है। क्या हम समझते आगे एक पेट्रोल पंप है, लेकिन पेट्रोल पंप नहीं है आगे, तो वहीं से डलवा लेते फिर। चलो हमें फिर आगे निकलना पड़ेगा कि उसके बाद। और यार जी आपस की बात है, फर्स्ट ड्राइव तो बड़ी अच्छी है। जो मुझे एक चीज है इसके अच्छा बेटा आराम से चलाऊंगा। तो आप आराम से चलाएं। नहीं लीजिए। अच्छा जी, अल्हम्दुलिल्लाह। खेती के बैंड लगा ऐसी ऑन किया हमने। गाड़ी का एवरेज देखते हैं भैया, 6000 में हाफ फुल हुई है। फिर क्या रिव्यू हैं आपके? यार अच्छी बात है, सब गाड़ी में चला रहा हूँ और मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं है सब कुछ कैसे हो गया। मतलब हम लोग वो लोग थे जो यूज का गाला से या पार्क फील्ड से पुरानी गाड़ियाँ उठाते थे। मतलब ऐसे ही आया था कि भाई मुझे नई गाड़ी लेनी है, मैं नई गाड़ी ही लूंगा। मैं बहुत ज्यादा कि हर गाड़ी में मसले निकलते थे मेरे। अब ये हो गया वो हो गया, सब लोग मुझे आपसे गाड़ी नहीं जाती, आप खराब करते। मैं नई गाड़ी लूंगा और सीरियसली लगा साल लगा, लेकिन मैं नई गाड़ी ले ली। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक का जितना एहसान है कम है भाई, अल्लाह पाक ने मुझे बुक करवा दिया। बहुत खुश हूँ मैं। बाकी सारी बात है कि आप गाड़ी रिव्यू चलाएंगे, आगे चलेंगे, फिर देखते हैं क्या होता है। अल्लाह पाक फिर बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू अल्लाह पाक। ये हम गाड़ी लेके घर में, बच्चों की एक्साइटमेंट। हम घर में आ गए। कुछ हो रहा है एक में दर्द हो रहा है, नहीं इसे देखो प्लेट मम्मा को उठा दो, प्लेट मिल तो लेगा ले एक्साइटमेंट बताया मैं उसी के लिए बताया था, उसी के लिए आगे वाली ये छोड़ दो, ये छोड़ दो।